अब हमारे इंडियन आर्मी को थोड़ी सी राहत मिलेगी, क्योंकि पता है अब आ चुके हैं मैदान में लप्पू से सचिन पाकिस्तान को खत्म करने के लिए। बोलने को मुंह मेरा भी है, ऐसी बात नहीं है, पर मैं अभी शांत हूँ। अगर मैंने बोलना चालू कर दिया ना, पूरा पाकिस्तान हिला दूंगा। शकल देखेगा भी तो लप्पू से सचिन हैं आप। और तूने बॉर्डर पे जाके तोप चलाई तो पता है क्या होगा? पाकिस्तान में जाके तू गिरेगा गोले की जगह पे। और पता है पाकिस्तान से तू वापस कैसे जाएगा? खान बाबा जब बिरयानी खा के पास मारेंगे तो सीमा हैदर की गोदी में आके गिरेगा, 4 बच्चों की जगह पे तुझे खिलाएगी। नो